बिग न्यूज़ फॉर ऑल ऑफ यू। अब कोई सा भी एआई साउंड इफेक्ट लगाएं, कॉपीराइट क्लेम नहीं आएगा। हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो आप सब? आप सभी लोगों का मेरे चैनल क्रिएटर शो पर स्वागत है। अगर चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि यूट्यूब और टेक का बेसिक इंपॉर्टेंट नॉलेज आपको इस चैनल पर मिलता रहता है, वो भी कम समय में, क्योंकि आपका समय बर्बाद ना हो। तो वीडियो को बिना स्किप किए हुए वीडियो पर ध्यान दीजिए और चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। आज का हमारा टॉपिक यह है कि अब कोई सा भी एआई साउंड इफेक्ट लगाएं, कॉपीराइट क्लेम नहीं आएगा। क्यों नहीं आएगा, आज इस टॉपिक पर आप बहुत ही बारीकी से समझेंगे। गूगल क्रोम पर जाएं और वहां सर्च करें finevoice.fineshare.com। सर्च करने के बाद आपको फाइन वॉइस प्रो का एक वेबसाइट आएगा, उस पर क्लिक करें। उस पर क्लिक करने के बाद वो फाइन वॉइस प्रो का वेबसाइट खुल जाएगा। उस पर जैसा चाहें वैसा एआई साउंड क्रिएट करें और क्रिएट करने के बाद उस साउंड को डाउनलोड करें। और डाउनलोड करने के बाद आप उस साउंड इफ़ेक्ट को आपके वीडियो में यूज़ करें। उसके बाद आपको कॉपीराइट क्लेम नहीं आएगा। आई होप आपको वीडियो पसंद आया। अगर वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और बने रहें हमारे चैनल क्रिएटर शो ऐप पर। मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू सो मच।